फ्रेंड्स, हेलो वेलकम टू माय चैनल। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है बच्चों के सर्दी और खांसी से रिलेटेड। पर टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें। तो चलिए हम अपना टॉपिक शुरू करते हैं। पर टॉपिक शुरू करने से पहले सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि अगर आपका बच्चा बहुत छोटा है तो प्लीज़ उसे ब्रेस्ट फीडिंग कराएं, इससे उसकी इम्यूनिटी पावर बढ़ती है और साथ ही साथ ये आपके लिए भी अच्छा है। कम से कम 6 महीने तो ज़रूर कराएं। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे ही मौसम बदलता है तो बच्चों को सबसे इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम क्या हो जाती है, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्या चीज़ की आती है, वो होती है रात को सोते टाइम, मैडम मेरे बच्चे का तो नाक बंद हो जाता है, मेरे बच्चों को खांसी होने लगती है, क्या किया जाए। तो देखिए, सबसे पहले आप क्या करें, जैसे ही मौसम बदलता है आप भी थोड़ा बदल जाइए। आप लें थोड़ा घर में सरसों का तेल कर लें गरम, जब वो बहुत गर्म हो जाए उसको रख लें साइड में। कुछ लहसुन की कलियां ले लें, कुछ अजवाइन ले लें। अजवाइन और लहसुन की कलियों को कर लें, तवे पे भून लीजिए। उसको भूनने के बाद किसी कॉटन के कपड़े में बांध दीजिए और उसके बाद जो तेल गरम करा था उसमें डाल दें। कुछ देर जब वो तेल जो हो जाए नॉर्मल हो जाए, नॉर्मल इन द सेंस ऑफ गुनगुना हो जाए, जब गुनगुना हो जाए तो उसको आपको लगे हाँ अब ये तेल मैं अपने बच्चे की बॉडी में अप्लाई कर सकती हूँ, तो उस तेल से बच्चों की कर दे मालिश रात को सोने से पहले। जब आपको लगे बच्चा अब सोने वाला है उससे पहले बच्चों की बढ़िया ढंग से मालिश कर दी जाए। वो तेल की गर्माहट से बच्चे के शरीर पर भी गर्माहट शुरू हो जाएगी। जब तेल की मालिश हो जाए बच्चों को जुराबे पहना दें और उसको करवट लेके सुला दें और जब बच्चों को नींद आ जाए तो सर उसको किसी चादर से ढक दीजिए। चादर से ढकने के बाद वो सो जाएगा और उसकी जो तेल की गर्माहट है उसकी बॉडी में रहेगी, तो नाक बंद होने की कोई बात ही नहीं रहेगी। दूसरा आप क्या करें, अब अगले दिन आप ऐसा करें कि थोड़ा सा एक अदरक का फाँक लें, उसको घिस लें। घिसने के बाद उसका रस निकालें, 1 चम्मच अदरक का रस और 2 चम्मच, हर घर में शहद रहता ही है, शहद ले 2 चम्मच। अब उसको मिक्स करके 4 टाइम दिन में, कम से कम 4 टाइम बच्चों को वो पिला दें। इससे उसके गले में अदरक का रस उसके गले के लिए और शहद उसकी पूरी बॉडी के लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। इससे उसको बहुत आराम मिलेगा और ये 4 टाइम आप बना लें और कम से कम सप्ताह भर उसको 4 टाइम ये ज़रूर दें। इससे उसको कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। हाँ, एक बात और, अगर आपका बच्चा स्कूल जाता है तो मालिश आप 2 टाइम कर सकती है, नहाने से पहले कर दीजिए या नहाने के बाद कर लीजिए। दूसरा, रात को सोते टाइम तो आपको करना ही है, पर अगर आपका बच्चा घर में है तो आप नियम बना लीजिए कम से कम 3 टाइम तो आप करें। मैं अपनी बेटी के 5 टाइम करती थी, सुबह उठने से पहले, नहाने के बाद, फिर दिन में और एक शाम के टाइम में और एक रात के टाइम में। क्योंकि मुझे बच्चों से बहुत अटैचमेंट है, इसलिए मैं ये वीडियोज़ भी बनाती हूँ। तो आप ये कर लें, इससे क्या है ना, बच्चों की बॉडी बहुत स्ट्रांग रहेगी, इम्यूनिटी, बच्चों को ठंडी नहीं लगेगी और जब ठंडी नहीं लगेगी तो नाक बंद नहीं होगा। और अगर आपका बच्चा 9 माह से ऊपर है तो आप एक काम और कर सकती हैं, वो है दूध में चुटकी भर हल्दी डाल लें, हल्दी डाल के बच्चों को दें। ये हल्दी भी आपका बहुत फ़ायदेमंद होती है। कभी कभी ऐसा भी होता है, बहुत से बच्चे अगर छोटे हैं 9 महीने से, तो कुछ लोग हल्दी का लेप भी गले में और छाती पे लगा लेते हैं, इससे भी कहते हैं गर्माहट आती है। पर आप अगर मैंने जो आपको बताया है मालिश और साथ ही साथ जो मैंने आपको अदरक और शहद का जो रस बोला है पिलाने के लिए, अगर आप ये भी करती हैं तो आपको अपने बच्चे की नाक से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ना उसे सर्दी होगी ना उसे खांसी होगी, उसको आराम ही मिलेगा। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट्स ज़रूर डालें। थैंक यू सो मच।